और इसीलिए पक्षी हमेशा वी शेप में उड़ते हैं। क्योंकि देखो, अगर तुमने किसी जहाज को चलते हुए देखा हो तो तुमने नोटिस किया होगा कि जब वो चलता है तो जहाज के पीछे वाला पानी नीचे दब जाता है और आसपास का पानी ऊपर उछलने लगता है। यही सेम चीज पक्षियों के साथ होती है। जब वो हवा में उड़ते हैं, उनके पीछे वाली हवा दब जाती है और पंख के आसपास की हवा ऊपर उछलती है। तो अब तुम खुद ही सोचो, अगर कोई पक्षी दूसरे पक्षी के पंख के पीछे उड़ेगा तो उसे तो फायदा ही है ना, क्योंकि वहाँ की हवा तो अपने आप ऊपर उछल रही है आगे वाले पक्षी की वजह से। तो पीछे वाले को उड़ने के लिए कम प्रेशर लगाना पड़ेगा। और फिर पक्षी टाइम टू टाइम अपनी पोजीशन भी चेंज करते रहते हैं ताकि एक के ऊपर पूरा लोड नहीं आए, और इससे उनकी काफी एनर्जी बच जाती है।